Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I'm Sakshi Kaushik. So as discussed in the last video, आज हम लोग एक नया टॉपिक करेंगे, दैट इज़ हिस्ट्री ऑफ सोशल साइकोलॉजी. सो लास्ट टू वीडियोज़ में वी डिड एन इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी एंड वी ऑल्सो स्टडीड अबाउट वॉट डू सोशल साइकोलॉजिस्ट स्टडी, राइट? सो इफ़ यू हैवंट वॉच दैट वीडियो येट, तो पहले मेक श्योर दैट यू वॉच दैट वीडियो सो यू कैन अंडरस्टैंड दिस वन. आई लीव द लिंक फॉर दोज वीडियोज़ इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. Okay, so now let us start with the history of social psychology. That means, what does social psychology seek to study? So as you can see on the screen, we are first going to study about the early years. So ye jo history of social psychology hai, it has been divided into three parts. First part hai aapka the early years of social psychology. Second part hai social psychology's youth, the youth era. And the third and the last part of the history of social psychology is when it became a maturing field. So first what we are going to discuss about is the early years of social psychology when it was just emerging as a new field. So ab aap sabse pehle first bullet point dekho. The very first bullet point is talking about 2 years, 1908 along with 1924. तो ये जो दो एरा थे, दीज वर द एरा ड्यूरिंग विच सोशल साइकोलॉजी बिकेम एन इंडिपेंडेंट फील्ड. ठीक है, तो 1908 एंड 1924 वॉज द एरा व्हेन सोशल साइकोलॉजी बिकेम एन इंडिपेंडेंट फील्ड. नाउ ड्यूरिंग दीज एरा, दैट वॉज 1908 टू 1924, there were important texts which were published. अब ये जो text publish हुए थे, यानी कि research papers publish हुए थे, they contained the word social psychology and that is why it became very important. क्योंकि उनमें वो word social psychology आ गया, which was signifying that हाँ, social psychology as a discipline is getting emerged. So दो लोग थे, दो important people. First one is William McDougall. तो आप blue color का जो text box बना हुआ है उसमें देखो, William McDougall was the first person to publish the important text in the year of 1908. Now his text was based largely on the view that social behavior stems from innate tendencies or instincts. What does this mean? कि William McDougall ने basically बोला था कि ये जो हमारा social behavior होता है, the way we behave in the society, in the presence of other people, that is based on instincts. हमारी जो, जैसे हम बोलते हैं ना, sixth sense है, तो उस पर instincts पे based है हमारा सारा ये social psychology, social behavior. But most of the psychologists जो उस वक्त थे, they rejected the idea of William McDougall. Why? Because उनको ये जो लगा innate tendencies काफ़ी fixed है और unchanging है. ये तो कभी change होगी नहीं, we'll always be get instincts in the similar manner as we get, वो तो कभी change ही नहीं होगा. Therefore most psychologists, they rejected this idea of fixed and unchanging instinct as being the important causes of social behavior. They believed कि और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे social behavior को influence करती हैं. So after William McDougall came Olcott. पर्पल वाले आप टेक्स्ट बॉक्स में देखो, केम ऑलपोर्ट इन द ईयर ऑफ 1924. फिर ऑलपोर्ट ने भी अपना रिसर्च पेपर प्रोड्यूस किया 1924 में. ऑलपोर्ट आर्ग्यूड इन हिज रिसर्च पेपर दैट सोशल बिहेवियर स्टेम्स फ्रॉम मेनी डिफरेंट फैक्टर्स इंक्लूडिंग द प्रेजेंस ऑफ अदर्स एंड द स्पेसिफिक एक्शंस. तो विलियम मैकडोगल ने जहाँ पे बोला था कि सिर्फ एक ही फैक्टर है जो हमारे सोशल बिहेवियर को डिटरमाइन करता है, जो कि हमारे इंस्टिंक्ट्स हैं, ऑलपोर्ट ने उसको क्या बोलते हैं, आर्ग्यू करते हुए बोला दैट नो, ओनली इनेट टेंडेंसीज आर नॉट रिस्पॉन्सिबल. इनफैक्ट बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो इंटरप्ले करते हैं और हमारे सोशल बिहेवियर को प्रेडिक्ट करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, दूसरे लोगों की प्रेजेंस, उनके कुछ एक्शंस. सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स कंबाइन टूगेदर एंड देन इन्फ्लुएंस आर सोशल बिहेवियर. Olcott also emphasized the value of experimentation and contained discussions of actual research. So where William McDougall ने तो simply बोल दिया कि innate tendencies पे based है और उसने कोई experimented proof नहीं दिया, but Olcott, he very much emphasized the value of experimentation. He believed कि experiments बताने चाहिए और actual research पे based ही आपको अपने conclusions देने चाहिए, right?
फिर उसके बाद व्हेन वी टॉक अबाउट अर्ली ईयर्स, सो विलियम मैकडोगल और ऑलपोर्ट तो थे ही, बट अलोंग विद देम अर्ली ईयर्स ऑल्सो इंक्लूडेड द रिसर्च डन बाय टू इम्पॉर्टेंट पीपल. वन ऑफ देम इज मुजफ्फर शरीफ. सो आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हैं मुजफ्फर शरीफ. सो ही इन द ईयर ऑफ 1935 ऑल्सो गेव हिज रिसर्च पेपर, जिससे हमें पता लगता है दैट ही स्टडीड द नेचर एंड इम्पैक्ट ऑफ सोशल नॉर्म्स. तो सोशल नॉर्म्स क्या होते हैं, हमने पिछले वाली वीडियो में भी पढ़ा था व्हाट आर सोशल नॉर्म्स. दे आर रूल्स गवर्निंग बिहेवियर, ऐसे रूल्स जो हमारे बिहेवियर को गवर्न करते हैं, स्पेशली एक कल्चर स्पेसिफिक होते हैं ये, कि सारे कल्चर्स के अपने अपने नॉर्म्स होते हैं, अपने अपने रूल्स होते हैं. सो मुजफ्फर शरीफ वॉज द पर्सन हु स्टडीड अबाउट द नेचर ऑफ दी सोशल नॉर्म्स, और इन सोशल नॉर्म्स का हमारे बिहेवियर पे क्या इम्पैक्ट होता है वो इन्होंने पढ़ा था. ही ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द बेसिक इंसाइट्स टू आर अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रेशर्स टूवर्ड्स कन्फर्मिटी. कन्फर्मिटी क्या होता है कि मेजॉरिटी ऑफ पीपल आर डूइंग दिस थिंग, सो आई विल गेट प्रेशराइज कि इतने सारे लोग एक ही चीज़ कर रहे हैं, सो आई विल ऑल्सो गो एंड डू दैट थिंग. ठीक है, तो वो कन्फर्मिटी होता है कि जब आप मेजॉरिटी की वजह से प्रेशराइज्ड हो जाओ एंड यू ऑल्सो एंड अप डूइंग द थिंग विच यू नेवर वॉन्टेड टू डू. जैसे कि इसका एक गुड एग्जाम्पल इज पीयर प्रेशर. पीयर प्रेशर इज अ क्लियर रिजल्ट ऑफ कन्फर्मिटी दैट यू गेट वेरी मच प्रेशराइज्ड बाय मेजॉरिटी ऑफ पीपल एंड यू एंड अप डूइंग दैट थिंग दैट यू नेवर वॉन्टेड टू डू. So Muzaffar Sharif studied about nature and impact of social norms, and he also studied about the pressures toward conformity. So he was the first one. Now the second one, second important person is Kurt Lewin. ठीक है, ना what did Kurt Lewin studied about? He carried out a revealing research on the nature of leadership and other group processes. So he basically tried and did research on the nature of leadership, that how are leaders formed, what are the various group processes, how do we behave in a group, how do we get influenced by other members of the group. So Kurt Lewin was the person who carried out revealing research on nature of leadership and other group processes. His impact on social psychology was profound, as many of his students were important contributors to the field and went forward to become social psychologists. अब Kurt Lewin ने nature of leadership and group processes पे तो बात करी ही थी, but his impact was very very significant and very important for social psychology. ऐसा क्यों था? क्योंकि काफ़ी सारे जो students थे Kurt Lewin के, they went on to become very important contributors. उन्होंने काफ़ी सारी theories की एंड अल्टीमेटली काफ़ी सारे इसके स्टूडेंट्स जो हैं वो सोशल साइकोलॉजिस्ट भी बन गए. सो Kurt Lewin. सो हमारा जो ये एरा है अर्ली ईयर्स का, इन दिस वी हैव डिस्कस्ड अबाउट फोर पीपल. वन इज़ विलियम मैकडोगल, सेकेंड इज ऑलपोर्ट, थर्ड इज मुजफ्फर शरीफ एंड फोर्थ इज Kurt Lewin. नाउ वील मूव ऑन टू सोशल साइकोलॉजीज यूथ. So we have completed first phase of history of social psychology, that was its emerging time. Now moving on to the youth of social psychology, ये चला था तीन आपके years में, specifically 1940s, 1950s and 1960s. So after a pause resulting from World War II, social psychology continued its growth. मतलब हुआ क्या था कि जब social psychology was in the emerging phase, उसके suddenly बाद ही World War II शुरू हो गया था. Therefore social psychology की जो development थी उसमें pause आ गया because of the World War II. Not many people were able to carry out their experiments and researches. फिर जैसे ही World War II थोड़ा सा ख़त्म होने की end में आया, then we moved on to social psychology youth. उसकी growth फिर continue होनी शुरू हो गई. So therefore एक छोटा सा pause आ गया था, but then again 1940s से growth शुरू हो गई. अब जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट दैट कैन बी कंसिडर्ड इन सोशल साइकोलॉजी इज यूथ, कि यूथ जब इसका था तो एक बहुत इम्पॉर्टेंट इवेंट हुआ था, दैट वॉज कि थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डिसोनेंस डेवलप हुई थी. नाउ दिस थ्योरी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और सोशल साइकोलॉजी के काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं उसमें ये थ्योरी का डिस्कशन होगा. इट वॉज थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डिसोनेंस, और ये थ्योरी दी थी फेस्टिंगर ने 1957 में. जस्ट लुक एट द सेकेंड बुलेट पॉइंट, बोल्ड होके लिखा हुआ है थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डिसोनेंस. दिस वॉज गिवन बाई फेस्टिंगर इन 1957. प्लीज रिमेंबर द नेम ऑफ द साइकोलॉजिस्ट एज वेल एज द ईयर इन विच दिस थ्योरी केम. ठीक है, सो थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डिसोनेंस है, फेस्टिंगर ने दी थी 1957 में. अब ये जो थ्योरी है इसके बारे में डिटेल्ड डिस्कशन होगा
when we'll talk about the topic attitude, but right now I'll just give you a gist of what this theory of cognitive dissonance actually means. So in this, as you can see in the first small bullet point, that is, the theory proposed that human beings dislike inconsistency or ambiguity and strive to reduce it. So we as human beings, we do not like much of inconsistency या ambiguity जिसे हम कहते हैं, and हम reduce करना चाहते हैं उस चीज़ को. So what is this inconsistency? I'll give you a short and a small example. जो हम में से काफ़ी लोग suffer करते होंगे इस example में, और we have must have experienced that. Like we all believe and we all have an attitude कि junk food is bad for health. राइट, हम सबको पता है दैट जंक फूड इज़ बैड फॉर हेल्थ. दिस इज़ आर एटीट्यूड. बट फाइनली जब कोई हम बाहर घूमने जाते हैं और हमें गोलगप्पे वाला दिखता है या टिक्की वाला दिखता है या मे बी एनी फास्ट फूड शॉप वी सी, तो हम जाके तुरंत उस फास्ट फूड को कंज्यूम कर लेते हैं. वी एंड अप ईटिंग दैट थिंग. तो वो हमारा बिहेवियर हो गया. नाउ देखा आपने, हमारा एटीट्यूड था दैट फास्ट फूड इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ. बिहेवियर क्या था कि हमने जाके फास्ट फूड को कंज्यूम कर लिया. तो दोनों इनकंसिस्टेंट हो गए. हमारा एटीट्यूड कुछ और था, बिहेवियर कुछ और हो गया. सो बोथ ऑफ देम बिकेम वेरी मच इनकंसिस्टेंट इन नेचर. देयरफॉर हम जो ह्यूमंस हैं, लास्ट में हमारे को क्या आता है कि वो फास्ट फूड खा के वी रिग्रेट दैट यार मुझे खाना नहीं चाहिए था, आई शुडंट हैव ईटन दैट थिंग, ये तो बहुत बुरा हो गया. सो दैट रिग्रेट इज़ वॉट वी ह्यूमंस टेंड टू अवॉइड. हम नहीं चाहते कि हमें वो रिग्रेट फेस करना पड़े बिकॉज ऑफ द डिफरेंसेस और इनकंसिस्टेंसी बिटवीन आर एटीट्यूड एंड बिहेवियर. तो ये जो थ्योरी थी कॉग्निटिव डिसोनेंस की, वो यही कहती थी दैट ह्यूमन बींग्स, वी एज ह्यूमंस, वी डू नॉट लाइक दैट इनकंसिस्टेंसी. हम वो रिग्रेट मोड पसंद नहीं करते. Therefore, we always try to eliminate inconsistency. अब हम कैसे eliminate करते हैं उस inconsistency को, ये हम यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे. This we'll study in detail कि हम कैसे eliminate कर सकते हैं या कैसे eliminate करते हैं inconsistency को in the topic when we'll be discussing about attitudes. ठीक है, तो अभी के लिए you just have to remember कि theory of cognitive dissonance थी, किसने दी थी, Festinger ने, कौन से year में, 1957 में, and it was an important development during social psychology's youth era. ठीक है, moving forward, social psychology का जब youth era था, तब there were some important areas of research. एक तो थी कि थ्योरी आई थी, डन, बट कुछ एरियाज भी थे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए थे रिसर्च परस्पेक्टिव से. सो यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, फर्स्ट एरिया जो था वो था इंटरपर्सनल अट्रैक्शन एंड रोमांटिक लव. सेकेंड वॉज इम्प्रेशन फॉर्मेशन. थर्ड आया था आपका एट्रीब्यूशन. फोर्थ था सोशल परसेप्शन. फिफ्थ वॉज योर ओबीडियंस, कन्फर्मिटी एंड कंप्लायंस. एंड देन यू हैव ह्यूमन अग्रेशन. एंड लास्टली आपका जो एरिया था वो था इफेक्ट्स ऑफ फिजिकल इन्वायरमेंट. तो क्या क्या थे? इंटरपर्सनल अट्रैक्शन, रोमांटिक लव, इंप्रेशन फॉर्मेशन, एट्रीब्यूशन, सोशल परसेप्शन, ओबीडियंस, कन्फर्मिटी, कंप्लायंस, ह्यूमन अग्रेशन, इफेक्ट्स ऑफ फिजिकल इन्वायरमेंट. सो यहाँ पे मैंने सिर्फ टॉपिक्स मैंशन कर दिए हैं बिकॉज ये सारे जो टॉपिक्स हैं सोशल साइकोलॉजी में एज इंडिविजुअल चैप्टर्स एग्जिस्ट करते हैं. बिकॉज वी आर जस्ट डिस्कसिंग द हिस्ट्री ओवर हियर, तो वी इट इज़ जस्ट इंपॉर्टेंट कि यू शुड बी अवेयर कि ये सारे टॉपिक्स सोशल साइकोलॉजी के अंडर आते हैं और कब इमर्ज हुए थे टॉपिक्स सोशल साइकोलॉजी के यूथ एरा में. सो टिल नाउ यू जस्ट रिमेंबर दीज टॉपिक्स. वी विल बी कवरिंग ईच एंड एवरी टॉपिक इन अटमोस्ट डिटेल. सो जस्ट रिलैक्स एंड जस्ट लर्न दी नेम्स ऑफ दीज टॉपिक. ठीक है, तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ रिसर्च. With this we also finish the youth. Youth में हमने क्या क्या किया फिर से देख लेते हैं. Pause आ गया था World War II की वजह से, इसीलिए social psychology का youth era थोड़ा सा late शुरू हुआ. Theory of cognitive dissonance was a very important factor and development Festinger ने दी थी 1957 में. फिर ये थे important areas. Now we can safely move on to social psychology becoming a maturing field. तो हमने देख लिया कि कब वो emerge हुई थी, हमने उसका youth area भी देख लिया. Now we are going to study about कि social psychology जब एक matured field हो चुकी थी, उसने काफ़ी नाम कमा लिया था and most of the people were into it. So जो areas, years थे maturing field होने के, they were 1970s, 1980s and 1990s. These were the three eras when social psychology became a maturing field. अब जो most important areas of research थे during these years,
वो ये तीन एरियाज थे जो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं. जस्ट लाइक यूथ एरा में वी ऑल्सो स्टडीड अबाउट दो 7-8 एरियाज, सिमिलरली मैच्योरिंग फील्ड में भी इंपॉर्टेंट एरियाज थे रिसर्च के. नंबर वन था आपका एट्रीब्यूशन. सो एक डेफिनेशन आई टेल यू अबाउट एट्रीब्यूशन. व्हाट इज इट? इट इज द प्रोसेस थ्रू विच वी सीक टू अंडरस्टैंड द कॉजेज ऑफ अदर्स बिहेवियर. मतलब दूसरे इंसान ने एक ऐसे मैनर में ही क्यों बिहेव किया, वी ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट थिंग कि वाई इज समबडी बिहेविंग इन द मैनर दे आर बिहेविंग. सो वी ट्राई टू अंडरस्टैंड द कॉज ऑफ अदर्स बिहेवियर. अपने बिहेवियर का कॉज नहीं, पर दूसरों के बिहेवियर का कॉज जब हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं तो उस प्रोसेस को वी कॉल एज एट्रीब्यूशन. सेकेंड वाला जो आपका इंपॉर्टेंट एरिया है, दैट वॉज जेंडर डिफरेंसेस एंड सेक्स डिस्क्रिमिनेशन. ठीक है, तो जेंडर डिफरेंसेज एंड सेक्स डिस्क्रिमिनेशन में क्या होता है? इट इज़ द प्रोसेस वेर वी सीक टू इन्वेस्टिगेट द डिफरेंसेज इन द बिहेवियर ऑफ मेन एंड वुमेन एंड इम्पैक्ट ऑफ नेगेटिव स्टीरियोटाइप्स. सो वॉट वी ट्राई टू अंडरस्टैंड ओवर हियर इज कि मेन और वुमेन के बिहेवियर में क्या डिफरेंस होता है. हाउ इज़ द बिहेवियर ऑफ मेन एंड वुमेन डिफरेंट? एंड नेक्स्ट थिंग इज इम्पैक्ट ऑफ नेगेटिव स्टीरियोटाइप. स्टीरियोटाइप क्या होता है? एक नेगेटिव कॉनोटेशन हमने बना के रखा होता है एक पर्टिकुलर क्लास या कास्ट या एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए, तो उसका नेगेटिव स्टीरियोटाइप का इम्पैक्ट क्या होता है किसी के बिहेवियर पे या पर्सनैलिटी पे. दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस थिंग. थर्ड वाला जो इम्पॉर्टेंट एरिया ऑफ रिसर्च था, दैट वॉज इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी. सो वेन सोशल साइकोलॉजी वॉज बिकमिंग अ मैच्योरिंग फील्ड, तो इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी वॉज बिकमिंग अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया ऑफ रिसर्च. इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी में क्या होता था? इन्वेस्टिगेशंस ऑफ द इफेक्ट ऑफ इन्वायरमेंट. मतलब इन्वायरमेंट जो है उसका इफेक्ट क्या होता है हमारे बिहेवियर पे. जैसे कि इन्वायरमेंट में क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, नॉइज़ हो गया, हीट हो गया, क्राउडिंग हो गया, एयर क्वालिटी हो गया, तो इन सब चीज़ों का, इन्वायरमेंटल चीज़ों का हमारे सोशल बिहेवियर पे क्या इफेक्ट पड़ता है. सो दीज वर द थ्री इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ रिसर्च ड्यूरिंग योर मैच्योरिंग ईयर्स ऑफ साइकोलॉजी. आगे है कि देर वर टू लार्जर स्केल ट्रेंड्स दैट टुक शेप ड्यूरिंग 1980s. तो 1980s का जो टाइम था, वही मतलब मैच्योरिंग एरा का जो टाइम था सोशल साइकोलॉजी पे, उसमें दो लार्ज स्केल ट्रेंड हुए. फर्स्ट वाला जो ट्रेंड था आप देखो अपने स्क्रीन पे, वो था ग्रोइंग इन्फ्लुएंस ऑफ अ कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव. सो हमने लास्ट वीडियो में वी स्टडीड कि कॉग्निटिव साइकोलॉजी, इट वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया ऑफ रिसर्च. कॉग्निशन क्या होता है, याद है लास्ट में हमने पढ़ा था? सो कॉग्निशन इज योर थिंकिंग प्रोसेसेस. जो आपके मेंटल प्रोसेसेस होते हैं, थिंकिंग प्रोसेसेस होते हैं, वो होता है कॉग्निशन, और उन्हीं चीज़ों को कवर करता है कॉग्निटिव साइकोलॉजी. तो 1980s के वक्त जो क्या हुआ कि देर वॉज अ वेरी ग्रोइंग इन्फ्लुएंस, काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गया था कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव पे कि हमें हमारे मेंटल प्रोसेसेस यूज़ करने चाहिए, थिंकिंग एबिलिटीज़ यूज़ करने चाहिए, उन सब चीज़ों पे देर वॉज अ वेरी ह्यूज इन्फ्लुएंस. एंड द सेकेंड ट्रेंड दैट टुक प्लेस वॉज ग्रोइंग इन्फ्लुएंस ऑन एप्लीकेशन ऑफ सोशल साइकोलॉजी. नाउ इसमें क्या होता है कि अब देखो सोशल साइकोलॉजी में हमने इतनी सारी थ्योरीज डेवलप कर दी, इतने सारा कुछ पढ़ लिया, बट वॉट इज द एप्लीकेशन ऑफ दैट? हाउ कैन वी अप्लाई दैट थ्योरीज टू सॉल्व रियल लाइफ प्रॉब्लम्स ऑफ पीपल? तो इसका भी ग्रोइंग इन्फ्लुएंस हुआ. जब सोशल साइकोलॉजी वॉज बिकमिंग अ मैच्योरिंग फील्ड, तो एप्लीकेशन ऑफ सोशल साइकोलॉजी होने लगा. ठीक है, विद दिस वी ऑल्सो कम्प्लीट योर मैच्योरिंग फील्ड. क्विकली जस्ट रिवाइज ऑन मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ रिसर्च वर एट्रीब्यूशन, जेंडर डिफरेंसेज एंड सेक्स डिस्क्रिमिनेशन, एंड इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी. और टू लार्ज स्केल ट्रेंड थे कि कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव पे ग्रो हुआ इन्फ्लुएंस, और एप्लीकेशन ऑफ सोशल साइकोलॉजी पे भी इन्फ्लुएंस ग्रो हुआ. राइट, सो थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल हियर. एंड इफ यू आर स्टिल कनेक्टेड, देन डू सब्सक्राइब टू द चैनल, लाइक द वीडियो, एंड ऑल्सो शेयर इट विद दोज हु मे रिक्वायर वीडियोज ऑन साइकोलॉजी. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू गेट मोर ऑफ इट. द नेक्स्ट वीडियो दैट विल बी कमिंग अप विल बी ऑन सोशल कॉग्निशन. एंड डू शेयर योर कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन बिलो इफ यू हैव एनी डाउट्स रिगार्डिंग दिस पर्टिकुलर वीडियो, एनी सजेशंस, और एनीथिंग दैट यू लाइक टू शेयर. Thank you and bye-bye.